लो जी मशीन में गाड़ा फंस चुका है। अब थोड़ा वेट करें, गाड़ा निकालेंगे बंदे, उसके बाद ही दोबारा चलेगी। अस्सलाम वालेकुम, की हाल चाल है सारे दोस्तों का। उम्मीद करता सारे खैरियत नाल होणगे। अच्छा, असी सैलेज वाली मशीन बनाई है। कैमरा मैं तुहानू दिखा सकता आ जिन्नी भी ज्यादा तुहानू इत्थे खड़ा चारा नज़र आ रहा या मेरे इस तरफ चारा नज़र आ रहा, यह तकरीबन 14-15 एकड़ चारा। ठीक है, एनू असी सैलेज बनाना सीगा। बहुत ज़्यादा असी ना परेशान सी भी सैलेज किस तरह बनाइए, क्योंकि साडा बैकवर्ड जिहा इलाका ते इस इलाके दे विच साडे ना मशीनरी कोई नहीं दी। लिहाजा असी तकरीबन 40-50 किलोमीटर दूरों असी एक मशीनरी मंगाई सैलेज बनाने। तुहानू उहदा विजिट भी कराने आ, दिखाने भी हैं। तो तुहाडे कोल छोटी जी रिक्वेस्ट है कि अगर तुसीं चैनल ते नवे हैं तो चैनल नू सबसक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो नू लाइक भी करना और बैल आइकन नू भी प्रेस करना, क्योंकि असी इदां दी वीडियो लैके आने रहने हैं, तुहाडे तक पहुँचदियां रहणगियां। तुहानू मज़ा भी आएगा व्लॉग देखण दा। ते हुण मैं तुहानू मशीनरी दिखाना वा। ठीक है, एक फेरा तुहानू लाया नज़र आएगा। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਥੋੜਾ ਮਸਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਸੈੱਟ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਜ਼ੀਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦਿਖਾਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਵਲੌਗ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਣਾ ਤੁਸੀਂ। ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਈਓ, ਬਲੇਡ ਇਸ ਵਕਤ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਬਲੇਡ ਕਿੱਡੇ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਬਲੇਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਤਰਨਾਕ ਨੇ ਬਲੇਡ। राइयों के बच्चे भी देख सकते हैं किस तरह मशीनरी देखने के लिए आए हुए हैं। ऐन मुंह करो माड़ा जा पुत्र, क्या रखना है जी? मशीन रखना है। मशीन रखना है जी, देख लीजिए किवें चारा काट रही है, मजा आ रहा है ना? हाँ,
ਕੰਨੀ ਚ ਲਿਜਾਏਗਾ ਧੀਮੀ ਹੋਏਗੀ। ਐਨ ਥੱਲੇ ਲਾ ਲਵੇ ਉਰਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ ਹੈ। की आसी जल्दी कर जल्दी वीडियो नहीं बड़ी आंदी छड़ दे आलम के मुर्सा छोटा